ठीक है, लास्ट, ठीक है। कहाँ तक खिंचा हुआ है? कमर तक, मीरपुर तक, मीरपुर तक। बहुत सीधे। हेलो एवरीवन, दिस इज सलमान फरोज, आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में हम आपको मिलवाने वाले हैं एक पेशेंट से। ये जी हमारे पास कश्मीर से तशरीफ़ लाए हैं, कश्मीर मीरपुर से। इनका नाम है दानियाल साहब और इनकी एज है 26 साल। ये स्पॉन्डिलोलिस्थेसिस के पेशेंट हैं। इनको जो है ना वर्टिब्रा, दूसरी वर्टिब्रा के ऊपर स्लिप है, L5/S1 है और ये ग्रेड 2 लिस्थेसिस है। MRI आप वीडियो के अंदर साइड में देख सकते हैं। अच्छा, जब ये हमारे पास आए थे तो इनको लेग्स में जो है ना सिम्टम्स फील हो रहे थे। ज़रा इनसे पूछते हैं कि आज इनका हमारे पास तीसरा कंसेक्टिव सेशन है, इनकी ज़रा तबीयत कैसी है। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी दानियाल अफजल। आफ्टर 3 डेज़ काफ़ी बेटर फील कर रहा हूँ डॉक्टर साहब के पास आने से। असल में ये मुझे पता चला 2012 में कि मेरे बैक में काफ़ी ज़्यादा पेन शुरू हो गई थी जब मैं फ़ुटबॉल खेल रहा था। तो मैं घर आया तो हम मीरपुर के लोकल डॉक्टर के पास गए जो स्पाइन के रिलेटेड थे सारे। तो उन्होंने हमें इस्लामाबाद रेफ़र किया। तो डॉक्टर जिसको भी चेक करा वो कह रहे थे कि आपका जो है ना सर्जरी होगी, सर्जरी के अलावा इसका कोई हल नहीं है। फिर आस्ता आस्ता काफ़ी ज़्यादा मैं मेडिसिन लेता रहा, पेन किलर लेता रहा, लेकिन दर्द ज़्यादा होता रहा। अब माशाल्लाह मैं इधर आया हूँ डॉक्टर साहब के पास। ये एक दोस्त ने किया था, मुझे मैसेज किया था कि हमारे वो होके आए थे आपके पास मीरपुर से, उस्मान साहब। तो उन्होंने बताया कि आप इधर जाएं तो इंशाल्लाह बेहतर होगा। असल में हमारे मुल्क में कायरोप्रैक्टर की जो है ना वो समझ नहीं है लोगों को, ये है क्या, वो भी पुराने बाबा जो हड्डी जोड़ वगैरह तो वही ज़्यादा चलते रहे हैं। तो फिर मैं इनके पास आया हूँ तो माशाल्लाह मैं पहले से काफ़ी ज़्यादा बेटर फील कर रहा हूँ। 3 दिन में अगर मेरी जो है ना प्रोग्रेस देखी जाए तो 100 आउट ऑफ 70%, 75% तक जो है ना मैं काफ़ी बेहतर हूँ। बाकी इंशाल्लाह जो एक्सरसाइजेज हैं मैं वो करूँगा तो मुझे उम्मीद है कि मैं कंप्लीट जो है ना हो जाऊँगा इंशाल्लाह। आज दानियाल साहब आपकी ज़रा एडजस्टमेंट करते हैं। अच्छा जी, हम इनके सबसे पहले जो स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट करके इनके जो नर्व्स के ऊपर जो कंप्रेशन है उसको कम करने की कोशिश करेंगे। लिस्थेसिस के केस में एक बहुत ज़रूरी चीज़ ये है कि इसमें हमने आपके जो स्ट्रक्चर है स्पाइन का उसे स्टेबिलिटी में रखना है, स्टेबल रखना है। अगर स्पाइन में मोबिलिटी रहेगी ज़्यादा तो ये जो है ना पेन मज़ीद बढ़ जाती है। इसलिए हमने कोशिश करना है कि मैक्सिमम स्पाइन को हम स्टेबल रखें और जो सेगमेंट हमारा सबलक्सेटेड है, जो सेगमेंट हमारा लिस्थेसिस वाला है L5/S1, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि मोबिलिटी हम इस एडजस्टमेंट से ना ही कोज करें तो फ़ायदा है। लंबा सांस बाहर, फिर से लंबा सांस बाहर, गर्दन बिल्कुल रिलैक्स, बिल्कुल चेहरा ढीला। दूसरी तरफ बिल्कुल रिलैक्स्ड, सीधा लेटेंगे, थोड़े से नीचे हो जाए, सर उठाएंगे नीचे, फिर घुटने फोल्ड कर लेंगे, दोनों फोल्ड कर लेंगे ऐसे, दूसरा भी जुबान दांतों में ना आए, कमर पे बिल्कुल नरम, पेट बिल्कुल ढीला, बस लास्ट, ठीक है।
कहाँ तक खिंचा हुआ है? कमर तक है। मेड़पुर तक। मेड़पुर तक। पाँव सीधे। पाँव ढीला। अच्छा, स्पाइन पे ज़्यादा स्ट्रेस ना आए, ठीक है। इसलिए हम कोशिश करते हैं कि आपके हिप को थोड़ा सा मोबाइल कर देते हैं। ठीक है। हिप में मोबिलिटी रहेगी तो स्पाइन में स्टेबिलिटी रहती है। इसमें जो मेन दवाई है ना वो आपकी वर्जिश है। जो हमने स्पाइन के पास अगर मसल स्ट्रॉन्ग रहेंगे तो वो उसको मज़ीद उस सेगमेंट को अपनी जगह से हिलने नहीं देंगे। ठीक है। बिल्कुल रिलैक्स्ड। आप मेरी तरफ करवट लेंगे। ऐसे। अच्छा जी, इनकी एडजस्टमेंट हम जो नॉर्मल करते हैं उससे थोड़ी सी डिफरेंट इसलिए होगी कि इसके अंदर हमने कोशिश करनी है कि इनका ये जो L5 वाला पोर्शन है ये मूव ना हो, जिसकी वजह से ये ज़्यादा मोबाइल ना हो। तो इसलिए हम रोटेटरी एडजस्टमेंट नहीं करेंगे, हम सैक्रम को P to A, पोस्टीरियर टू एंटीरियर पुश करेंगे और साथ हम ये पेल्वस को एडजस्ट करेंगे। बिल्कुल स्टेबल रखेंगे। लंबा सांस बाहर। ठीक है, ये सिर्फ हमने सैक्रम को एडजस्ट किया, पेल्वस को एडजस्ट किया, सॉरी। उस तरफ करवट रखेंगे। टांग सीधी, घुटना इधर। स्पाइन बिल्कुल स्टेबल। जो रोटेटरी मोशन है वो लिस्थेसिस के लिए बहुत नुकसानदेह अगर रोटेटरी वे में नहीं एडजस्ट करें तो, इसलिए हम सिर्फ और सिर्फ P to A एडजस्टमेंट करेंगे। साइड लेंग में लंबा सांस बाहर, बस लास्ट। ठीक है, अब आराम से बैठेंगे, सर नीचे, बिल्कुल ढीला। बिल्कुल ढीला। अच्छा, ये हमने एडजस्टमेंट की है और अब आपने हमारे पास मंथ बाद आना, ठीक है। लेकिन जिम आपने कोशिश करनी है, अभी शुरू नहीं करनी। जो हम आपको ठीक। एक्सरसाइज बताई हैं वो आप घर में स्टार्ट करेंगे ताकि ठीक। हमारे जो रीढ़ की हड्डी के पास के पट्टे हैं मजबूत रहें। वो मजबूत रहेंगे तो वो हड्डी को अपनी जगह से स्लिप नहीं होने देंगे। ठीक। ठीक है, और साथ हमारे हिप के अंदर स्टिफनेस नहीं आनी चाहिए। ठीक। अभी हमारी मोली टांग काफ़ी वीक है, जी ठीक। तो इस एक्सरसाइजेज से हमने कोशिश करनी है कि ये चीज़ें बेहतर हो, हमारी कोर मजबूत हो, ताकि आपको जो कच्चा कच्चा पान लगता है नीचे से जी बिल्कुल वो बेहतर हो। ठीक। बेल्ट लिया आपने? जी बैठ लिए। चलो बेहतर, ठीक होगा जी। इंशाल्लाह हमारी मुलाकात होती है इंशाल्लाह। मंथ बाद। इंशाल्लाह।